सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएं सभी नोटिफिकेशन। हिसार से बीजेपी उम्मीदवार बृजेंद्र सिंह ने उचाना हलके में कई गांव का दौरा किया और जनता को संबोधित करते हुए पार्टी के लिए वोट देने की अपील की। इस दौरान उन्होंने कहा कि जनता का अच्छा समर्थन मिल रहा है और बृजेंद्र सिंह ने उम्मीद जताई है कि उन्हें अपने पिता से भी ज्यादा वोट मिलेंगे और वे चुनाव में जीत दर्ज कर केंद्र में मजबूत बीजेपी सरकार बनाने में अपना योगदान देंगे। भाजपा को जो भरपूर समर्थन जो मिलने लग रहा है और मोदी जी के नाम का जो लोगों में आज के दिन क्या कहूँ मतलब जो जुनून सर चढ़ के बोल रहा है तो उसी का नतीजा है ये। उचाना से बहुत भारी बहुमत से हम जीतेंगे और मुझे लगता है कि शायद इतनी वोटों से मेरे पिताजी कभी नहीं जीते होंगे जितना प्यार लोग मुझे इस बार देंगे।